जैसे ही मौसम बदलता है, बच्चों को कोल्ड कफ की प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं और वो बहुत परेशान हो जाते हैं। हमें भी समझ नहीं आता कि क्या करें, क्योंकि बच्चों को ज़्यादा दवाई भी नहीं दे सकते। मैंने अभी रिसेंटली यूज़ किया बेबी ऑर्गेनो का कोल्ड रिलीफ रोल ऑन, जो कि कम्प्लीटली नेचुरल है और इसमें पेपरमिंट ऑयल, यूकालिप्टस, तुलसी और लेवेंडर ऑयल जैसे बेनिफिट्स हैं। इसे यूज़ करना बहुत आसान है। इसको बच्चों के चेस्ट, फीट, क्लॉथ्स और बैक पे लगाना है, जिससे बच्चों को इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है। अगर आपके बेबी को भी कोल्ड कफ की प्रॉब्लम्स है, तो आप भी अपने बेबी के लिए ज़रूर ट्राई करें।